हेलो एवरीवन। सीनियर किंडरगार्टन की इंग्लिश में आज हम रिकॉग्नाइज करेंगे एंडिंग साउंड ऑफ वर्ड्स। यहाँ हमें कुछ वर्ड्स गिवन हैं, तो बेसिकली हमें इस टॉपिक में एक वर्ड की एंडिंग साउंड को पहचानना है। सो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट वर्ड इज JAM, जैम। एंडिंग साउंड क्या है इसकी? एंडिंग लेटर है हमारा M एंड साउंड क्या होगी हमारी म, जैम, म। नेक्स्ट वर्ड इज HAT, एंडिंग लेटर इज T, हैट, HAT, हैट, T, ट। ठीक है। नेक्स्ट वर्ड इज TOP, टॉप, प, टॉप, पीस एंडिंग लेटर और साउंड होगी हमारी प की। नेक्स्ट वर्ड इज DOG, डॉग, जी इज एंडिंग लेटर, साउंड क्या होगी हमारी डॉग, ग। नेक्स्ट वर्ड इज JUG, जग। अगेन G is ending letter and sound G, jug, G. Next word is GUN, gun. Last letter है हमारा N, sound is N, gun. Next word is BED, bed. Last letter is D, sound is D, bed. Next word is CAR, car. Letter is R, sound होगी हमारी र की, car. Next word is NIB, nib, ब। किसकी साउंड आ रही है हमारी ब की। लास्ट लेटर हमारा बी हो गया एंड साउंड इज ब। नेक्स्ट TUB, टब। अगेन बी है हमारा लास्ट लेटर और साउंड क्या आ गई हमारी ब की। थैंक यू।